फाइटर जेट के आगे एक लंबा सा नीडल होता है जिसके अंदर छेद होता है। अब इसे देखकर मैक्सिमम लोग सोचते हैं कि फाइटर जेट्स में ये नीडल इसलिए होता है ताकि हवा को काट सके और जेट मैक्सिमम स्पीड से भाग सके, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल इसे पिटोट ट्यूब कहते हैं और इसका काम होता है फाइटर जेट्स की स्पीड को मेजर करना। मतलब जैसे गाड़ियों में स्पीड को मेजर करने के लिए स्पीडोमीटर का यूज किया जाता है, वैसे ही फाइटर जेट्स का स्पीड इस पिटोट ट्यूब से मापा जाता है। ये जनरली फाइटर जेट के सामने लगे होते हैं जिसमें हवा जाता है और ये हवा के प्रेशर के डिफरेंस को कैलकुलेट करके स्पीड बताते हैं। वैसे ये पिटोट ट्यूब्स प्लेन में भी लगे होते हैं जो साइड में लगे होते हैं।